नमस्कार दोस्तों, मैं राजा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक रिधान में। फ्रेंड्स, यहां पे मैं एक अनबॉक्सिंग करने वाला हूं, आपको दिखाने वाला प्रोडक्ट। तो यहां पे जो Redmi 8 एक फ़ोन है 464, उसकी अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाने वाला हूं कि प्रोडक्ट कैसा है। प्रोडक्ट तो काफ़ी अच्छा है यार, क्योंकि 464 आपको सिर्फ 8000 में मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छा, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से परचेस कर लीजिएगा। और हाँ, बताइएगा कि जो अनबॉक्सिंग आपको कैसी लगी, और कमेंट भी करिएगा यार। लाइक भी नहीं करते यार, वीडियो लाइक करो, पूरा वीडियो देखो यार। पूरा वीडियो देखोगे तभी कुछ समझ में आएगा। आप सब वीडियो पूरा देखते ही नहीं हो। अगर पूरा वीडियो नहीं देखोगे तो यार कुछ जान ही नहीं पाओगे, क्या फ़ायदा यूट्यूब पे आने का यार। अगर आपको वीडियो देखना तो पूरा देखो, वरना मत देखो यार, क्योंकि यार 2-4 सेकंड देखने से वीडियो का कोई मतलब ही नहीं है यार, क्योंकि आपको कुछ जानकारी नहीं मिलेगी। ये सब वीडियो जो है मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ, सब बस आप ही के जानकारी के लिए करता हूँ कि आपको कुछ आइडिया लगेगा कि कैसा फ़ोन है, आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। सब कुछ इसी बारे में यार आप ही की हेल्प के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ। तो वीडियो को पूरा देखो। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। यहाँ पे एक फ़ोन दिखा रहे हैं आपको अनबॉक्सिंग करके इसकी। यार ये टूट गया है, कोई नहीं, उनको बॉक्स ओपन करने से मतलब है। तो यहाँ पे मैं बॉक्स को ओपन कर रहा हूँ कुछ इस तरह से। तो ये बॉक्स कुछ इस तरह से ओपन हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं बिल है इसका, जो कि यहाँ पे 7999 रुपये से, यानी 8000 का फ़ोन था, जो कि Redmi 8 है। और यहाँ पे कुछ इस तरह से इसका पैकिंग है, जो कि आप देख सकते हैं। तो चलिए इसको हम भी साइड में करते हैं। और ये देख सकते हैं Redmi 8 464। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है यार। ये आपको 8000 में आपको बजट फ़ोन काफ़ी अच्छा फ़ोन मिल रहा है। तो कुछ इस तरह से इसका जो स्पेसिफिकेशन है मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ। 12+2 मेगापिक्सल का इसका बैक कैमरा है, और यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास 5 यहाँ पे यूज किया गया है। और बाकी सब कुछ वही है। यहाँ पे 8 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा है। और जो इसमें आपको खास मिल रहा है, यहाँ पे 464 मिल रहा है यहाँ पे आपको मेमोरी। तो चलिए मैं इसको वहाँ पे ओपन करता हूँ। और यहाँ पे जो है ये फ़ोन देखने को मिलता है। इसके अंदर हम देखते हैं भी और क्या है। तो यहाँ पे एक चार्जर मिलता है, और ये टाइप सी केबल मिलता है, इसमें टाइप सी होगा। तो ये देख सकते हैं आप, टाइप सी है ये, जो कि बहुत बेहतरीन है। 8000 में टाइप सी जल्दी किसी फ़ोन में देखने को नहीं मिलता है, जो कि इसमें हमको टाइप सी मिला है। तो और बॉक्स में कुछ है नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ नहीं है। तो जो मेरा मेन यहाँ पे ये फ़ोन है, कुछ इस तरह से देख सकते हैं। कलर इसका कलर काफ़ी अच्छा है, और ये देख सकते हैं आप, कलर काफ़ी अच्छा है। देख सकते हैं इस तरह से कुछ काफ़ी अच्छा कलर इसका है। और यहाँ पे एक SD कार्ड लग सकता है इसमें, और नैनो सिम, और यहाँ पे डबल सिम, और एक SD कार्ड इसमें लग सकता है, जो कि यहाँ पे पोर्ट दिया हुआ है। अभी मैं इसको ओपन करके देखता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं 3 स्लॉट है। तो ये भी काफ़ी अच्छा है, जल्दी किसी फ़ोन में देखने को नहीं मिलता। ट्रिपल या तो डबल सिम लगता है, या मैं इसको हटा ही दे रहा हूँ यहाँ पे अभी के लिए। कलर काफ़ी अच्छा है। फिंगर यार इस पर रखो तो देखो कैसा हो रहा है। इस कलर बहुत बेहतरीन है। डबल कैमरा है इसमें, फिंगरप्रिंट सेंसर है, और भी काफ़ी कुछ इसमें देखने को मिलता है। टाइप सी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जो कि आप देख ही चुके हैं। 8 मेगापिक्सल इसमें सेल्फी कैमरा आप देख ही चुके हैं। और 2+1 स्लॉट, यानी एक आप 2 नैनो सिम कार्ड और प्लस एक SD कार्ड यहाँ पे यूज कर सकते हैं। फेस अनलॉक है, फिंगरप्रिंट सेंसर है इसमें, वायरलेस FM रेडियो है, ये तो सभी में होता है। और इसका जो स्क्रीन है वो यहाँ पे 15.8 सेंटीमीटर, यानी 6.22 डिस्प्ले इसका जो है। और इसमें कुछ खास नहीं है। और बैटरी इसकी जो है 5000 mAh है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें स्नैपड्रैगन का यूज किया गया है। यहाँ पे कॉलकॉम स्नैपड्रैगन, जो कि यहाँ पे इसका शायद कम है कुछ प्रोसेसर। काफ़ी अच्छा है। अगर आपको लेना तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। और इसकी जो हाईलाइट है यही बैटरी है, और जो बैटरी के बाद इसका जो 464 स्टोरेज है यही है, क्योंकि 8000 में कोई भी 464 यहाँ पे स्टोरेज किसी फ़ोन का नहीं दे रहे हैं यहाँ पे, जो कि MI वाले बहुत ही अच्छा यहाँ पे दे रहे हैं 464 8000 में, और वो भी 5000 mAh बैटरी के साथ। तो फ़ोन इस तरह से कुछ है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं, ज़्यादा छोटा भी नहीं है। और यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से कुछ इसका डिज़ाइन किया हुआ, जो कि हाथ में मतलब पकड़ने पे काफ़ी अच्छा फील हो रहा है यहाँ पे। और ये काफ़ी अच्छा बनाया है, जो इन्होंने किनारे पे देखने में बना है, बहुत ही अच्छे से बना हुआ है। और इस पर स्क्रैचेस आने के बहुत काफ़ी कम चांसेस हैं। कुछ इस तरह से बहुत ही अच्छा ये मतलब मिरर लुक दे रहा है यहाँ पे एकदम।
और सॉफ्ट भी दिख रहा है यहाँ पे, बहुत ही अच्छा मिरर टाइप का दिख रहा है यहाँ पे। आप अपना इसमें अगर ध्यान से देखें तो कोई भी यहाँ पे जो भी देखना चाहें इसमें देख सकते हैं आप काफ़ी अच्छे से। और अगर इस पर आप बैक कवर नहीं यूज़ करेंगे तो थोड़ा हो सकता है कि स्क्रैच आ जाए।